यार इस तरह के मजेदार पॉपकॉर्न देखे मुझसे तो रहा नहीं गया, इसलिए मैंने मम्मा से घर में ही बनवा लिया। यार ये चेक करो, हमने मसाले वसाले लगा के तो रख दिए थे यार पॉपकॉर्न को मसाला लगाने के बाद ना हम लोगों ने इसको डाल दिया यार डीप फ्राई होने के लिए ऑयल में डालने के बाद यार कितनी खूबसूरत लग रहा है। बाहर आने के बाद तो यार क्या ही खूबसूरत लग रहा है। और ये जिस तरह नीचे गिर रहे थे ना यार, ये गिरता हुआ तो मुझसे देख कर रहा ही नहीं जा रहा। तो मैंने इसको ले लिया था नूडल्स के साथ, क्योंकि यार मुझे नूडल्स के साथ पसंद है। और अगर किसी को नूडल्स के साथ खाते हुए मुझे देख के इसको दर्द हो रहा, तो यार वो एक पैराडॉल की गोली खा के ना वीडियो को ऊपर कर दे। और अगर जिसको अच्छे लग रहे हो यार, तुम लोग भी ट्राई करना यार। अगर ऐसी खाओगे तुम लोग को थोड़े रूखे रूखे लगेंगे, मगर यार मैगी के साथ खाओगे तुम लोग को बहुत मजे के लगेंगे। और इसका टेस्ट भी बहुत ज्यादा लाजवाब था। मैं कह रहा हूँ तुम लोग भी अपने घर वालों के पीछे लग जाओ और उनसे बनवाओ और ये ट्राई करो यार, बहुत ही मजे का। अब हम मिलेंगे किसी नेक्स्ट वीडियो में। ओके बाय।